हेलो फ्रेंड्स। आज मैं आपको रोग प्रतिकार शक्ति बढ़ाने के लिए काढ़ा बनाना सिखाऊंगी। काढ़ा एक घरेलू उपचार है जो कफ और सर्दी के लिए सबसे उपयोगी है। इसमें दो औषधि वनस्पति है, तुलसी और लेमन ग्रास। काढ़ा सेवन करने से आपकी इम्यूनिटी पावर बढ़ेगी। काढ़ा पीने से शरीर में हीट बढ़ती है, इसलिए इसका सेवन करते वक्त गुनगुना पानी डालकर ही पीना है। मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल बटन दबाएं। काढ़ा बनाने के इंग्रेडिएंट इस प्रकार है: 1 गिलास पानी, तुलसी की छोटी डाली, 1 लौंग, 2 इलायची, 2 काली मिर्च, 1 छोटा टुकड़ा दालचीनी, आधा इंच अदरक का टुकड़ा, लेमन ग्रास की 1 पत्ती। तुलसी और लेमन ग्रास को छोड़कर बाकी सब इंग्रेडिएंट को क्रश करके लेंगे। अदरक, लौंग, दालचीनी, इलायची, काली मिर्च सभी को क्रश करके लिया है। उसमें तुलसी और लेमन ग्रास डालेंगे। 1 गिलास पानी डालेंगे। गैस पे बॉईल करने के लिए रखेंगे। जितना पानी डालेंगे उसके आधी क्वांटिटी होने तक हमें बॉईल करना है। 1 गिलास पानी डाला है तो आधा गिलास होने तक बॉईल करना है। गैस बंद करने के बाद उसे छान के लेंगे। टेस्ट के लिए उसमें रॉक शुगर डालेंगे। इसमें रेगुलर शुगर नहीं डालना है। उसे अच्छी तरह मिक्स करके लेंगे। काढ़ा रेडी हो चुका है। काढ़े का सेवन इस प्रकार करना है: 1 भाग काढ़े के लिए 3 भाग गुनगुना पानी डालना है। 10 ml काढ़ा लेते हैं तो 30 ml गुनगुना पानी डालना है। गर्मियों के दिन में 1 या 2 बार ले सकते हैं, क्योंकि इसके सेवन करने से बॉडी टेम्परेचर बढ़ता है। विंटर सीजन में आप 2 या 3 बार ले सकते हैं। इस काढ़े का उपयोग आप ब्लैक टी या रेगुलर टी बनाने के लिए भी कर सकते हैं। ब्लैक टी और रेगुलर टी बनाने के लिए 1 भाग काढ़ा और मिनिमम 3 भाग पानी लेना है। थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो।